अल्डूसा कफ सिरप डाबर कंपनी द्वारा बनाई गई है। यह अल्डूसा और हनी युक्त आयुर्वेदिक सिरप है जो मुलेठी, तुलसी, कंटकारी एवं हल्दी के गुणों से भरपूर है। यह गीली व सूखी खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी है। यह बलगम वाली खांसी और खराश, सर्दी जुकाम, छाती की जकड़न में बहुत ही उपयोगी है। यह बच्चों में 1 चम्मच दिन में 3 से 4 बार और एडल्ट में 2 चम्मच दिन में 3 से 4 बार ले सकते हैं। थैंक यू।